नमस्कार। रेल सफ़र में आपका स्वागत है। 31 मार्च तक कोई भी ट्रेन नहीं चलेगी। अभी का ताज़ा न्यूज़ है। जो भी पहले से ट्रेन चल रही थी, वैसे तो ये जनता कर्फ्यू के दौरान वो सारी बंद ही हो गई थी। अब जो है पीयूष गोयल का आपका ये ट्वीट भी आ गया है और ANI पे भी न्यूज़ टेलीकास्ट हो गया है कि एक 31 मार्च तक कोई भी ट्रेन नहीं चलेगी। कोरोना वायरस की वजह से ये डिसीजन लिया गया है। ये आज का टॉप न्यूज़ है। 31 मार्च तक जितनी भी ट्रेनें ये चलने वाली थी वो सारी नहीं चलेगी। हाँ, गुड्स ट्रेनें इस टाइम चलती रहेगी ताकि पूरे इंडिया में ये कोई भी सामान का प्रॉब्लम ना हो। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का आप लेटर देख सकते हैं जिसमें कि क्लियरली बोला गया है कि गुड्स ट्रेन चलती रहेगी और जितनी भी सारी ट्रेनें हैं सारी ट्रेनें कैंसिल हो जाएगी। इस दौरान आपको पता ही है कि कोरोना वायरस का इफेक्ट ये की वजह से ये सब हो रहा है, क्योंकि लगातार कोरोना वायरस जो है बढ़ता जा रहा है। अभी भी कोरोना वायरस रुक नहीं रहा है और रेलवे की वजह से भी बढ़ने का चांसेस बढ़ जाता है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सबसे ज़्यादा बढ़ती है, इसलिए ये रेलवे ने ये फाइनल डिसीजन लिया है कि 31 मार्च तक ट्रेनें नहीं चलेगी। अब अगला डिसीजन 31 मार्च को होगा और ये देखते हैं कोरोना वायरस का क्या इफेक्ट होता है। धन्यवाद। कृपया रेल सफ़र सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आप इस टाइप का न्यूज़ देखते रहें, जुड़े रहें। थैंक यू।